Yes, a very good morning to all of you. So yesterday we have discussed about the concepts of probability. So let us do some questions, some board exams. From the same chapter. In a throw of pair of dice, find the probability of getting a doublet. In a throw of pair of dice, find the probability of getting a doublet. Hanji Dilpreet, what do you mean by doublet when we throw a pair of dice? Dilpreet, double number, kya hote hain double number? Kaun se? One and two, they are doublet. Shabash. Doublets mean same numbers. So what will be the favorable cases? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, and 6, 6. So you can see there are 6 favorable cases to this. So probability of the event is 6 favorable, total 36, 1 by 6. Yes? मैं अभी बता करा रही हूँ एटलीस्ट एटमॉस्फेयर ठीक है. तो अगर आ जाता है कि फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट गेटिंग डबलेट, हाँ 30 over 36 इफ इट इज नॉट डबलेट दैट मींस ऑल दिस 6 आर टू बी लेफ्ट and 30 will be the favorable cases and 36 will be the total cases and accordingly. Right, next question. A letter of English alphabet is chosen at random. Letter of English alphabet is chosen at random. Find the probability that the letter is consonant. How many total letters are there in English alphabet? A to Z करी है ना नर्सरी में, कितने letters होते हैं total? 26 total letters. तो हमारे पास टोटल केसेस हो गए 26 एंड आउट ऑफ दिस 26 हाउ मेनी आर द वोवल्स? लो जी नर्सरी याद भूल गई इंग्लिश में. वोवल्स कितने होते हैं भाई? ए ई आई ओ यू, दे आर द वोवल्स. सो हाउ मेनी कॉन्सोनेंट्स? हाउ मेनी कॉन्सोनेंट्स? 26 टोटल लेटर्स, बीच में से 5 वोवल्स निकल गए. So consonants will be 21. So probability of getting consonant is equal to 21 over 6. वैसे आगे हम कहते होते थे कि जब probability का question आए तो cutting जरूर करनी है. So I want to see the two students. One is Raghav Sadana. He is not attending the classes last one week. And Paru. She is also not attending the classes. So consonants 21. If earlier we used to say that in case of probabilities question, the cutting is must. But remember one thing, that now it will depends upon the options. Sometimes options will be given with the cutting. Sometimes the option can be given in decimal form. So you have to do the calculation accordingly. Jaisa bhi aapko diya hoga uske accordingly. Chaliye. Find the probability next question. Find the probability
that a non-leap year is having 53 Sundays. Non-leap year is having 53 Sundays. How many total days are there in a non-leap year? 365 डेज होते हैं. हम चाहते हैं कि हमारे पास पूरे ईयर में 53 संडेज आए. अब हमें पता है, जो अगर हम संडेज का हिसाब किताब लगाना चाहते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि हमें पता होना चाहिए कि वीक्स कितने हैं, क्योंकि एक वीक में एक संडे होता है. ठीक है, तो हम ये देख लेते हैं पहले कि 365 में से कितने सेवंस निकल सकते हैं, यानी कि हम 365 को 7 से डिवाइड करें. टोटल निकला और नीचे रिमाइंडर कितना बचा, 1. यानी कि 365 डेज कैन बी डिवाइडेड लाइक 52 वीक्स प्लस 1 डे. एग्री, 365 डेज में हमारे पास 52 वीक्स होंगे एंड एक एडिशनल डे होगा, 1 एडिशनल डे विल बी देयर. नाउ वी वांट टू फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग 53 संडेज. Now see, we are concerned about this one day, the extra day. इसके बारे में हमें थोड़ा सा जो है, we have to think about this. Now इस एक दिन की possibility कुछ भी हो सकती है. This remaining day, it can be Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday or Saturday. बचा हुआ एक दिन इन सातों में से कोई भी हो सकता है. यानी कि बचे हुए एक दिन के लिए टोटल केसेस कितने हैं, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. टोटल केसेस कितने हैं, 7. और हमें चाहिए इन 7 डेज में से एक और संडे. तो फेवरेबल कितने हुए 7 में से, 7 में से, 7 में संडे कितनी बार आ रहा है, 1, राइट. हमें संडे चाहिए ताकि हमारे 53 संडेज कंप्लीट हो जाए. तो आउट ऑफ दिस 7, फेवरेबल इज 1 एंड टोटल इज 7. सो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट ए नॉन लीप ईयर इज हैविंग 53 संडेज, 1/7. ये तो कभी कभी एमसीक्यू में आ जाता है ना, तो बच्चों ने मतलब याद ही किया होता है कि नॉन लीप ईयर में 53 संडेज, कोई भी डे आ जाए, मंडे आ जाए, ट्यूजडे आ जाए. अगर मंडे होता तब भी तो हमारे पास पॉसिबिलिटी फेवरेबल केसेस 1 और टोटल केसेस 7 ही होने थे. हैड इट बीन थर्सडे देन द सेम सिचुएशन विल बी देयर, राइट. सो अकॉर्डिंगली चलो इसी क्वेश्चन को हम लीप ईयर के केस में भी करते हैं. फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट अ लीप ईयर इज हैविंग 53 संडेज. Now it is a leap year and how many total days are there in a leap year? 366. अगर मैं इस 366 में से अपने वीक्स के हिसाब से निकालूं, this will be 52 complete weeks plus 2 extra days. 2 days extra. We want to find the probability of getting 53 Sundays. अब इस बार जो हमारी possibilities बनेंगी, let us see that how we form the possibilities. जो बचे हुए दो दिन हैं, उनके लिए जो possibilities हैं, let us see that how we can form the possibilities for the remaining days. They can be in the pair of Sunday, Monday, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday,
Thursday, Friday, Friday, Saturday, and Saturday, Sunday. यही possibilities हो सकती है बचे हुए दो दिन की, या तो दोनों संडे मंडे का पेयर ले लें, या मंडे ट्यूसडे का, या ट्यूसडे वेंसडे का, या वेंसडे थर्सडे का, थर्सडे फ्राइडे, फ्राइडे सैटरडे एंड सैटरडे संडे. हम चाहते हैं कि हमारा जो बचा हुआ दिन है, बचे हुए दो दिन में से एक दिन हमारा हमें संडे मिल जाए, ताकि हमारे 53 संडेज कंप्लीट हो जाए. तो टोटल केसेस तो आपको दिख ही रहा होगा, 7 है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7. एंड आउट ऑफ दीज 7 केसेस संडे को फेवर करने वाले कितने केसेस हैं? 2. संडे मंडे, सैटरडे संडे. सो नो लीप ईयर टू हैव 53 संडेज, प्रोबेबिलिटी विल बी 2/7. अब देखो एमसीक्यूज आने हैं हमें, क्योंकि यहाँ पे दिन दो है, दो दिन बचे हैं, तो दैट्स व्हाई आई हैव टू गो इन द पेयर कि बाकी के दो दिन की पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती है. ठीक है, अकॉर्डिंगली जो दो दिन बचे हैं तो मैंने डबलेट में लिखा. पिछली बार लीप ईयर में, नॉन लीप ईयर में हमारे पास कितने डेज थे? 1. तो हमने 1 की पॉसिबिलिटी सिंगल में ली, संडे मंडे ट्यूसडे एंड अकॉर्डिंगली. बट एज हियर देयर आर 2 डेज, सो यू हैव टू टेक इट अकॉर्डिंग. ठीक है कीर्ति? सो वैसे तो बच्चे इसको याद ही रख लेते हैं कि नॉन लीप ईयर में प्रोबेबिलिटी किसी भी डे को एक्स्ट्रा डालने की 1/7 होती है, एंड लीप ईयर में किसी भी एक्स्ट्रा डे को डालने की प्रोबेबिलिटी 2/7, बिकॉज द एमसीक्यूज आर देयर. सो बेटर टू बी वेरी ट्रिकी एंड पर्टिकुलर अबाउट द थिंग्स टू सेव योर टाइम. ठीक है, लेट अस डू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ए नंबर इज चूजन फ्रॉम 1 to 100. Next question. Number is chosen from 1 to 100. What is the probability that it is a prime number? What is the probability that it is a prime number? So first of all, you have to choose the prime numbers from 1 to 100 to have the favorable cases. 1. Prapreet, 1 is a prime number? 1. One is neither prime nor composite. And 2 is the only even prime number. Okay? So this is 2, 3, 5, 7, 11, 24 कैसे हो गया अभी टाइम? 29, 30, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 49, 7 के टेबल में आता है, 53, 57 भी आता है, 58, 59, 60, 61, 67. 91, 92, 93, 93, 93 के टेबल में है, 94, 95, 91, 91, 92, 93, 93, 93 के टेबल में है, 94, 95, 91, 13, 7s are 91, 13, 7s are 91, so 91 is not a prime number, 89, 93 भी नहीं आएगा, 94 भी, 95, 96, 97. These are the prime numbers from 1 to 100. Count them: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, and 26. There are total, हमने कोई एक एक्स्ट्रा लिख लिया है, 25 बन रहे हैं. देखो जरा कोई नंबर जो किसी टेबल में बैठा और हमने लिख लिया उसको. टू देखना जरा, टू
87 थ्री के टेबल पे आता है, देख लो करके 87 विल बी ऑन थ्री टेबल, है ना। तो देर आर टोटल 25 प्राइम्स, टोटल फेवरेबल केसेस 25, टोटल इज 100 1 to 1/4। यहाँ पे मैंने एक चीज आपको बतानी है, समटाइम्स इन एग्जाम इट इज रिटन फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ ए नंबर ऑफ ए कंपोजिट नंबर, मैं लिखती कंपोजिट नंबर फ्रॉम 1 to 100। ये तो बात क्लियर ही है, जो प्राइम नहीं है वो क्या होंगे, कंपोजिट। तो अगर 1 to 100 में से 25 प्राइम है तो कंपोजिट कितने बचे, मैं भी बता वही चीज बता रही हूँ ना, ये बच्चे गलती करके आते हैं। अगर हम 100 में से 1 to 100 में से 25 नंबर्स को माइनस कर दें, 75 नंबर कम 75 कंपोजिट हुए, नहीं, 1 को भी छोड़ना पड़ेगा, बिकॉज 1 इज नाइदर प्राइम नोर, बच्चे गलती करके आते हैं इसमें। तो प्रोबेबिलिटी फॉर द कंपोजिट विल बी 74/100। अच्छा, अगर यही क्वेश्चन ऐसे हो, फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ कंपोजिट नंबर बिटवीन 1 to 100, 1 और 100 को छोड़ देना है, 1 तो पहले छूटा हुआ था, 100 अब छोड़ दिया, कितने फेवरेबल रह गए, 73। तो कंपोजिट नंबर बिटवीन 1 to 100, लीविंग 1 and 100 एंड इन बिटवीन यू विल बी हैविंग 73। पेपर में ध्यान रखना है, अगर फॉर्म लिखा हुआ है तो एक्सट्रीमिस विल बी एडेड, विल बी काउंटेड, बट इफ इट इज रिटन बिटवीन you will leave the extreme end from the left and right poles. ठीक है, चलिए next question. A coin is tossed 2 times. Sample space I'm writing HT. Find the probability of getting at most 2 heads. At most 2 head. ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास, एक मिनट मेरे को क्वेश्चन दोबारा देखना, एट मोस्ट पहले 1 head का करते, एट मोस्ट 1 head. At most 1 head. ज़्यादा से ज़्यादा 1 head. एक मिनट. 2 coins हैं. Two samosas are served to you along with chutney. ठीक है, आपको बोला गया है, आपको बोला, एक मिनट, एट मोस्ट 1 समोसा आपने खाना, ज्यादा से ज्यादा 1, दूसरा खाओगे तो हाथ से छीन लेगा बंदा हाथ से छीन लेगा आपके, ज्यादा से ज्यादा 1 समोसा खा सकते, हो सकता है आप इतने ज्यादा मतलब सेल्फ रिस्पेक्टेड हो कि आपको लगे कि अगर मुझ पे कंडीशन लगाई जा रही है कि भाई साहब ज्यादा से ज्यादा 1 खाना है, आपने कहना छोड़ो मैं कोई नहीं खाता, तो 0 भी हो सकता है। जब भी, एक मिनट, जब भी एट मोस्ट की बात होगी आपने पीछे के बारे में जरूर सोचना है, आपने कम के बारे में जरूर सोचना है, उल्टा होता है, लिखा एट मोस्ट होगा बट हम कम के बारे में भी सोचेंगे। अब आप खुद ध्यान दो, हम कह रहे हैं एट मोस्ट 1 head, तो इसका मतलब 1 head वाले केसेस तो आएंगे, वो भी केसेस आएंगे जिसमें हेड बिल्कुल ही नहीं है, ठीक है, तो ये भी आ जाएगा, तो फेवरेबल कितने बने, 3 टोटल।
टू समोसाज आर देयर, एट मोस्ट वन यू आर टू ईट, तो हो सकता है आप वन खा लो और हो सकता है कि आप कोई भी ना खाओ, ज्यादा से ज्यादा एक खाना है ना, तो कम से कम आप हो सकता है कोई भी ना खा के आओ। आपको कि हम पे कंडीशन लगा दी है हम एक भी नहीं खाएंगे, जब भी एटमोस्ट की बात होगी आपने एटलीस्ट के बारे में सोचना है, ठीक है। आगे करते हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एटलीस्ट वन हेड, जब भी एटलीस्ट की बात होगी आपने ज्यादा से ज्यादा के बारे में सोचना है, कम से कम भैंजी एक समोसा तो आपको खाना ही पड़ेगा, कम से कम एक तो आप खाओगे खाओगे, कंडीशन एक से ज्यादा, एक से ज्यादा ले सकते हैं, एक से ज्यादा उतने ही ले सकते हो जितने, एक मिनट, एक से ज्यादा उतने ही ले सकते हो जितने प्लेट में पड़े होंगे, ये नहीं कि प्लेट में अगले के दो हैं आपको कि मैंने तो तीन खाने हैं जी, नहीं, ज्यादा से ज्यादा आप दो खा सकते हो, कम से कम एक। अब देखो जरा ध्यान से, जब भी एटलीस्ट का केस होगा आपने एटमोस्ट के आगे के बारे में सोचना, तो यू कैन हैव टू टेक दोस केसेस इन विच वन हेड इज अपीयरिंग एंड इन विच टू हेड्स आर आल्सो अपीयरिंग, तो अगेन थ्री बाय, ठीक होगी बात। चलो इसी क्वेश्चन को हम थ्री पॉइंट्स के केस में भी करते हैं। लेट मी राइट द सैंपल स्पेस व्हेन अ कॉइन इज टॉस्ड थ्री टाइम्स, एच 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 H H H T H T H H T T T H H T H T T T H. There are total 8 favorable cases, we all know. So what is the probability of getting at least 1 tail? कम से कम एक tail में सीमाप्रीत, एक टेल वाला केस तो आएगा ही आएगा, और कौन से आएगा, दो है वो भी आ जाएगा, तीन है वो भी आ जाएगा, क्योंकि एटलीस्ट वाले में हमें ज्यादा के बारे में सोचना होता है, तो एटलीस्ट वन टेल में दिस विल बी देयर, दिस विल बी देयर, दिस विल बी देयर, दिस विल बी देयर, एंड टू वाले भी लेने पड़ेंगे, दिस दिस एंड थ्री वाले भी लेने पड़ेंगे, सेवन बाय। अगर मैं आपसे पूछूं, बैठ जाइए, probability of at most three heads, probability of at most three heads, ज्यादा से ज्यादा तीन heads, हाँ तो उसने लिए सारे काम वाले केसेस, एट मोस्ट थ्री हेड्स का मतलब है कि ज्यादा से ज्यादा आप थ्री हेड्स ले सकते हो, बट उससे ज्यादा नहीं ले सकते, बट उससे कम ले सकते हो, यानी कि थ्री हेड्स वाला केस भी आएगा, टू हेड्स वाला भी आएगा, वन हेड वाला भी आएगा, जीरो वाला भी आएगा, नो हेड भी हो सकता है, नो हेड भी, देखो जरा ध्यान से मैं आपको बता देती हूँ, लिसन, व्हाट इज द वे टू डू इट, थ्री हेड्स है ना, आप बैक काउंटिंग शीट, थ्री हेड्स वाला केस आया, टू वाला भी आएगा, वन वाला भी आएगा, एंड जीरो वाला भी आएगा, बैक काउंटिंग शुरू कर दो, एट मोस्ट में बैक काउंटिंग, यानी कि थ्री हेड्स वाला भी, टू हेड्स वाला भी, वन हेड वाला भी, एंड नो हेड वाला भी, तो इसमें सारे ही आ जाएंगे, सो फेवरेबल केसेस एट, टोटल एट प्रोबेबिलिटी। और जब आपके पास एटलीस्ट की बात हो ना, जैसे कि ये वाला क्वेश्चन था, इसमें आप प्रोसीडिंग फॉलोइंग काउंटिंग जो है शुरू कर दो, कैसे, वन टेल है तो वन टेल भी आएगी, टू टेल भी आएगी, एंड थ्री टेल भी आएगी, ठीक है। एटलीस्ट वाले में अगली वाली काउंटिंग लिख लो, और एटमोस्ट वाले में बैक काउंटिंग लिख लो, आपको पता चल जाएगा कौन कौन से केसेस हमारे फेवरेबल में आने हैं। इज इट ओके, नेक्स्ट, अ सिंगल लेटर इज चूजन, अ सिंगल लेटर इज चूजन, कुछ दिलप्रीत लिखन की कॉपी के कुछ बेटे जरूरत नहीं है, ठीक है, सिंगल लेटर इज चूजन फ्रॉम द वर्ड प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी वर्ड से एक सिंगल लेटर चूज किया जा रहा है, वट इज द प्रोबेबिलिटी दैट इट इज अ वोवल,
What is the probability that it is a vowel? पूरे में देखो वोवल्स कितने आ रहे हैं? फोर. रेपिटेशन इज अलाउड. जब तक आपको लिखा हो ना कि रेपिटेशन इज नॉट अलाउड, तब तक आपने रिपीटेड नंबर को भी लेके काउंट करना है. कई बच्चे कहते हैं आई तो दो बार एक ही सेम ही नंबर है, बट अगर लिखा हो कि रेपिटेशन इज नॉट अलाउड ओनली देन यू विल टेक आई सिंगल टाइम, अदरवाइज यू हैव टू टेक आई वट एवर टाइम इट इज रिटर्न. So it is written two times. So favorable cases will be four. And total कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 by 11. Next, two friends were born in 2019. दो friends हैं. तो कह लो कि चिंटू एंड मिंटू कह दो. चिंटू एंड मिंटू दे आर टू फ्रेंड्स, दे वर बोर्न इन ईयर 2019. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट दे हैव सेम बर्थडे और दे हैव डिफरेंट बर्थडे? क्या प्रोबेबिलिटी है कि उनका सेम डे ही बर्थडे हो एंड उनका सेम डे बर्थडे ना? ईयर 2019 आपका ऐसा ही क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी बुक में एग्जांपल भी है, हमीदा एंड सविता वाला. ठीक है, सो देर आर टोटल 365 डेज. अब सेम डे बर्थडे 365 में से आप कोई एक डेट ले लो. सपोज आपने ली 2 जुलाई. सेम डे बर्थडे उन दोनों का या तो 2 जुलाई को हो सकता है. ठीक है, कोई भी डेट हो 365 में से कोई डेट ले लो. आप 1 जन ले लो तो 1 जन को दोनों का बर्थडे सेम डे में हो सकता है अगर दोनों का होता है तो. 2 जन ले लो तो 2 जन एक डेट बना लो जिसमें दोनों का बर्थडे सेम हो. इसका मतलब देर आर हाउ मेनी पॉसिबिलिटीज? 1 पॉसिबिलिटी. देखो बेटे, एक ही डे हमने लिया. Out of 365 days, one day they can have the same birthday. ये थोड़ा कि अब दो को भी उनका birthday same day में लेकर मना लो, तीन को भी मना लो, चार को भी मना लो. एक day fix एक day ही होगा ना उनके birthday के लिए. ना हो clear? हमने birthday, हमने इस question को birth date के according ही नहीं चलना कि उनकी birth date कौन सी है. ठीक है, सेम डे हमने चलना है तो एक ही पॉसिबिलिटी होगी, या तो दोनों का बर्थडे 2 जुलाई को सेम होगा या 3 जुलाई को सेम होगा. ठीक है, तो सेम बर्थडे के लिए फेवरेबल केसेस हो गए 1 डे विल बी देयर व्हेन देयर बर्थडे विल बी द सेम एंड टोटल विल बी 365. अब जो डिफरेंट बर्थडे है, अब देखो जरा ध्यान से. वैसे तो मतलब पता चल ही रहा है कि 364/365 आंसर आएगा, बट आप खुद देखो, सेम बर्थडे एंड डिफरेंट बर्थडे दे आर फॉर्मिंग विच काइंड ऑफ इवेंट? कैसे इवेंट है ये? सेम बर्थडे एंड डिफरेंट बर्थडे कैसे इवेंट है? हाँ, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट है. सेम बर्थडे एंड डिफरेंट बर्थडे दे आर फॉर्मिंग कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट. एक दिन पे सेम डे पे बर्थडे होना, सेम डे पे बर्थडे ना होना, दे आर द कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट. So, जब आपके पास एक इवेंट की प्रोबेबिलिटी होती है, हमें पता है इवेंट की और कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट की प्रोबेबिलिटी का सम 1 होता है. अगर आपके पास इवेंट की प्रोबेबिलिटी आ गई तो उसके कॉम्प्लीमेंट्री की उसमें से 1 को 1 में से उसको माइनस कर दिया. 364/365 है ये, बाकी बचे 364. हाँ, ऐसे भी लिख सकते हैं. अब एक चीज याद रखना, समटाइम्स इट इज मेंशनड दैट इट इज अ लीप ईयर. सो इफ इट इज अ लीप ईयर सो टोटल डेज यू विल काउंट इट टू बी 366. ठीक है, 366 हो. चलिए नेक्स्ट कार्ड्स वाला क्वेश्चन करते हैं. A card is drawn from 52 cards
find the probability that it is neither a black card and nor a queen. Neither a black nor a queen. मतलब इनको छोड़ के कुछ भी हो सकता है. ना तो ब्लैक कार्ड होना चाहिए ना ही क्वीन. हाउ मेनी ब्लैक कार्ड्स आर देयर? 26. एंड हाउ मेनी क्वीन कार्ड्स आर देयर? 4. क्वीन में से 2 ब्लैक क्वीन तो पहले ब्लैक कार्ड में चलेगी, 2 रह जाएंगी. आउट ऑफ 4 क्वींस, 2 जो ब्लैक क्वींस हैं दे आर शिफ्टेड टू द ब्लैक कार्ड्स अर्लियर इन आवर चॉइस. तो कितनी क्वींस बची? 2. तो कितने आए? 28. यानी कि ये 28 नहीं होने चाहिए. तो बचे कितने? 52 माइनस 28, 24. सो व्हाट इज द फेवरेबल केसेस? 24. एंड व्हाट आर द टोटल? 52. अकॉर्डिंगली यू कैन डू द कटिंग. 6/30. बच्चे नाइदर नोर में थोड़े से कंफ्यूज रहते हैं. नाइदर नोर मीन्स वो वाली चीजें हमें लीव करनी है. ठीक है, अगर होता है यहाँ पे आइदर अ ब्लैक कार्ड और अ क्वीन, यानी कि कार्ड या तो ब्लैक हो जाए या क्वीन हो जाए, ठीक है, तब हम क्या करेंगे? 26 ब्लैक, 2 क्वीन जा चुकी हैं, प्लस 2 कितना हुआ? 28. अगर वहां पे लिखा हो ब्लैक एंड क्वीन, अब मैं एक चीज आपको यहां से आपको एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा. सपोज आई एम सेइंग दैट फ्रॉम 10th बी जस्ट कॉल ए स्टूडेंट हु इज इंटेलिजेंट एंड डिसिप्लिन्ड. तो आप ऐसे बच्चे को ढूंढोगे जिसमें दोनों क्वालिटीज हों, जो इंटेलिजेंट भी एंड डिसिप्लिन भी है. जैसे कि सजल है हमारी क्लास में, अच्छा बच्चा है, इंटेलिजेंट भी है, डिसिप्लिन भी है. आप सजल को कहोगे कि मैम बुला रहे हैं, ठीक है. तो आप वो कार्ड ढूंढो जिसमें दोनों क्वालिटीज हैं, ब्लैक एंड क्वीन. ऐसा कार्ड जो ब्लैक कलर का भी हो और क्वीन भी हो. 2 कार्ड्स हैं जो ब्लैक भी है और क्वीन भी है, तो 2 फेवरेबल, टोटल 62. अब जैसे अगर जब मैंने आइदर और लिखा था, मैंने कहा था आइदर ब्लैक और क्वीन, तब आप ऐसे, तब मैंने कहा कि अपनी क्लास में से एक ऐसे बच्चे को लेके आओ जो या तो इंटेलिजेंट हो या डिसिप्लिन हो. तब आपको एक भी क्वालिटी होगी उस बच्चे को आप ला सकते. तब आपने जब कार्ड चूज करना है, यू कैन चूज द कार्ड इवन विद अ सिंगल क्वालिटी. इधर इट इज ब्लैक, इवन देन इट विल बी चूजन, और इट इज क्वीन, इवन देन इट विल बी चूजन. सो दिस इज आइदर और, नाइदर नोर एंड का कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में रखना. Right, so this is all about today's lecture. Kiski? Either or wale ki ki and wale ki? Either black or queen. 26 black, 2 black queen already shifted, 2 queen, 28 over 52. ठीक है, चलिए. So we'll continue tomorrow. Hope you are preparing yourself very well for the coming exams and you are giving the test honestly, right?